जंप स्टार्ट किया है और इसको एक राइट पे लेके जा रहे ताकि बैटरी चार्ज हो सके। ऑल्टो कार ने एक्सीडेंट किया है, ये सामने तो गाड़ी पुश टू स्टार्ट है एज यू ऑल नो, यहाँ बंद हो गई और अगर यहाँ मुझे किसी ने लूट लिया, यू गाइज विल बी द फर्स्ट वंस टू नो। ऑफ द रिकॉर्ड गाड़ी की लुक्स काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव हो गई, डोंट यू थिंक? लुक्स सो नाइस नाउ। पहले तो बिल्कुल मतलब, और ये स्लीपर एलिमेंट भी इसने लूज़ नहीं किया क्योंकि स्टिल पीपल वुड थिंक दैट्स जस्ट अ नॉर्मल 86 विद अ डुअल एग्जॉस्ट, लेकिन जस्ट लुक एट इट। इसके बाद इसमें मैंने किट्स भी इंस्टॉल करने हैं एंड इट वुड टेक नो लेस देन अ वीक, क्योंकि जो किट्स मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ तो वो इस तरह बने बनाए नहीं मिलते, वो ये बनाएंगे हैंडमेड और पता नहीं किस तरह बनाएंगे, लेकिन इट वुड टेक अ वीक। So this is the 86. I have called for help. पता नहीं किस टाइम आई विद चल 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 ए गाड़ी स्टार्ट कर। चल चप्पल छूट गया। हम फर्स्ट स्टार्ट हम फर्स्ट। आज वो एक्सीडेंट वाली कार देखते हैं। आफ्टर ऑल गाड़ी तो वैसे भी कोई नहीं स्टार्ट कर सकता, कौन यहाँ से लेके जाएगा इसे, और मैं ज़रा सा अंडरग्राउंड हो जाऊँगा। तो ये वो गाड़ी है जिसका एक्सीडेंट हुआ था, और फर्स्ट इस गाड़ी को देखते फिर कमेंट। ओह बॉय, आई थॉट अंदर लोग है इसके पास। मेरे ख्याल से ये गाड़ी पीछे से लगी है एंड यस बिल्कुल ये पीछे से लगी है, और बिल्कुल जो बंदा इसमें पीछे बैठा होगा उसकी क्या कंडीशन होगी। वहाँ सिक्योरिटी भी खड़ी है, आसपास भौंक रही है कि कोई इस गाड़ी को लेके ना जाए, कि हमारे पीछे ही ना लग जाए। अच्छा, अब ये ट्रक है और इसने यू टर्न करनी है, वो भी यहाँ यू टर्न करनी है। इसको कोई और जगह यू टर्न के लिए नहीं मिली, वन वे पे ये आया है और ये यहाँ यू टर्न कर रहा है इसके सर। Na stadi nikad z makana kada zamari plaža, nikad. हाँ ना मिस्री रवान दे मैकेनिक रवान कॉल में खड़े थे दा यू टर्न यहाँ खो का ये चरपल तो बड़ी कड़ो नो गाड़ी खराब दे ना सही दा दलता ना नौज़े गोज़ दस रसो कमा वो बाद दिखा वार कोनी शराज़ नो ज़रा सही शुदा ज़रा सही। ओके अच्छा बॉयज़ के साथ बड़ा अच्छा डील हुआ है, यही गाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं मेरी, तो लेट्स पुट इट इन रिवर्स। जिंदाबाद उस्ताद जिंदाबाद। उस्ताद हो दरकुज़ेदे नशमा खबर हो रहा दरकुज़ेदे नशमा जगह गाड़ी उस दोबारा बंदी की उस्ताद तो यार अडेरा मेहरबानी आ रहा कि बदे ठेम मनेरा पैदाश हुए और जिंदाबाद जिंदाबाद। देवा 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 मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तो राम निकला रे देव। तो ये गाड़ी थी जिसका एक्सीडेंट हुआ था, और मैं इसके बारे में सोच रहा था कि इसमें जो लोग होंगे उनकी क्या कंडीशन होगी। खुदा ना ख्वास्ता हम सबको अल्लाह ताला इससे बचाए। तो ट्रक आ रहा है। मैं यही सोच रहा था कि इस गाड़ी की कंडीशन काफ़ी ख़राब है और पता नहीं इसमें लोग बचे होंगे कि नहीं बचे होंगे। इसमें मुझसे क्लच लेवल थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, और जब क्लच लेवल गड़बड़ हो गया तो इट्स द मिडल ऑफ नोवेयर, और यही गाड़ी बंद हो गई थी। तो वो फिलहाल पता नहीं किधर से आके नाजिल हो गए थे, लेकिन उसने अंदर जाना था। मैंने कहा था कि यू टर्न कहीं वहाँ लगा दो या पीछे लगा दो यू टर्न, क्योंकि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। और
वो उसने कहा कि मैंने यू टर्न यही लगानी है, गाड़ी को मैं दिक्कत दे रहा हूँ। मैंने कहा बस ओके पुश कर दो, स्टार्ट हो गई। इट वाज अ विन विन सिचुएशन, एवरीबॉडी वॉन। तो अब मैं वेट कर रहा हूँ कि मेरी जो सपोर्ट है वो कब पहुँच रही है। मेरे साथ इस तरह ये मसले जो अभी जो गाड़ी रुक गई और ये ऑकवर्ड सिचुएशन थी, इट्स लाइक वन प्रैक्टिकल जोक राइट आफ्टर अनदर एंड ऑलवेज ऑन मी। और लेकिन बस क्या करें। अच्छा, अभी 2 सेकंड्स अगो रोड के उस साइड पे मेरी टेक सपोर्ट मेरे ख्याल से जा रही थी, वही seconds ahead of me, और अभी ये there is no way he can outrun the 86. I must have been mistaken. There he is, boys. Cavalry. Let's see what he has to say. Hello. सही 2 रोज रहने खड़े हालत यार। टेंपरेचर दे दोस्त वक्त में गड़बड़ की हो। अच्छा भाई का टेंपरेचर है तो भाई और कैमरे में आने से डर रहा है। और ये मैकेनिक सड़े उस्ताद दी किसी का रखी है। अच्छा बस तो आने दे वाला मां सब करा। अच्छा दोस्त काफ़ी अपसेट था, काफ़ी गुस्सा था। फर्स्ट तो वो कह रहा था कि एक तो अर्जेंट बुला देते हो और फिर ऊपर से जगह छोड़ के चले जाते हो। तो मैंने उसको वीडियो दिखाई, फिर और भी ज़्यादा केला हो गया, कहने लगा कि खौफ मैं मैकेनिक हूँ। तो उस पर भी बड़ा नाखुश था। लेकिन अब मैंने उसको बताया, मैं उसको रऊफ लाला को मैं क्या स्टोरी, ट्रक ड्राइवर को मैं क्या स्टोरी सुनाता कि नहीं ये मेरा दोस्त था और मेरे साथ कॉलेज में था और लड़के भी थे, लेकिन बस हमारी यारी दोस्ती और गैरत और पुख्तू चिकमा हुआ वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी। तो बस मैं अब उसको मैं क्या स्टोरी सुना, मैंने कहा यार बस हेल्प आ रहा है, मैकेनिक आ रहा है, तो गेट द जॉब डन। लेकिन बाइक के लाता। और अभी वी आर हेडेड होम। मैं घर जा रहा हूँ, मैं हया इज़्ज़त के साथ मैं घर जा रहा हूँ, क्योंकि अगर इसके बाद अगर गाड़ी रुक गई तो हो सकता है उस जो रिस्ट्रिक्शन में मेरा कोई दोस्त भी ना हो। तो बस मैं आराम से घर जा रहा हूँ। और बात रही बैटरी की, इतनी ज़्यादा चेंजेस हमने की, इतनी ज़्यादा मॉडिफिकेशंस की है, एक बैटरी भी डलवा देंगे। लेकिन ये बैटरी मतलब मैंने काफ़ी रिसेंटली इंस्टॉल की थी, मुझे याद नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल यूज़ नहीं हुई। बस ये डाउन इसलिए हुई है क्योंकि गाड़ी ज़्यादा टाइम बस मैं स्टार्ट नहीं करता, और जिसकी वजह से आज ये दिन देखना पड़ा। एंड FYI, I have said it before and I will say it again, मेरे साथ तो ऐसे यूनिक मसले पैदा होते हैं, ऐसा सिचुएशन पैदा हो जाता है जहाँ सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम वो सिचुएशन ऐसा होता है जिसमें कैमरा ऑन रखना इट्स डेंजरस, तो क्या काफ़ी पॉसिबल ही नहीं होता। ओके गाइस, आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, और नेक्स्ट व्लॉग इट्स गोइंग टू टेक प्लेस टुमारो। और नेक्स्ट व्लॉग में कल मैं एग्जॉस्ट की मॉडिफिकेशन करवा रहा हूँ, तो वो मैं कल शूट करूँगा। और तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा एंड अल्लाह हाफिज़।
like and subscribe and